हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। आज मैं फिर से क्लास डी जेट के TB21 का वीडियो लेकर आ चुका हूँ। तो पिछले वीडियो में मैंने इसका रिव्यू किया था, अनबॉक्सिंग वीडियो किया था और इसके साथ एक पावर सप्लाई भी अनबॉक्सिंग किया था। तो आज मैं दोनों ही इस बॉक्स में फ़िट कर दिया हूँ और एक फ़ैन भी, जिससे कि एक कूल रहे। रुको, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। हाँ, ये देख सकते हो, ये है वो फ़ैन। अंदर में आप कनेक्शन देख लो, मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, सब कनेक्शन देख लेना, ऐसा कनेक्शन है। और मैं इसके साथ कुछ स्पीकर, सटल स्पीकर यूज़ करूँ। इधर देखो, ये 40 वाट का है और दूसरी तरफ और एक 40 वाट का स्पीकर है। ये दोनों ही 6 ओम का है। और नीचे एक सबवूफर यूज़ किया हूँ, ये है 50 वाट 8 ओम का। तो देख सकते हो साउंड टेस्टिंग वीडियो। मैं धूल पे आ गया हूँ और मैंने लाइट बंद कर दिया और ये जो मेरे पास एक नियॉन लाइट था वो जला दिया। और देख सकते हो नीचे सबवूफर है और ऊपर वो एम्पलीफायर है। चलो गाइस, साउंड टेस्टिंग शुरू करते हैं। गाइस, आप लोग हेडफोन लगा लेना। कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी करते मोटा चार श्रोता होते तंगे चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी। सोना था हराम तभी तो किस्मत थोड़ी चांदी चांदी है। मैं नेता नेता दिल्ली दूजे दिन में बैठा वाली डंडा खींचे से तो समझो रास्ता बिल्ली काटे काली। ये कैसे तू बोल अब मेरा पर सबके सब डाली। जब जब पैरी मांगे पैर तो पैरी मांगे पानी। you know तो गाइस, कैसा लगा इसका साउंड? पूरा बिस्तर हिला दिया गाइस, एकदम पूरा शेक हो रहा था पूरा बिस्तर। रुको गाइस, और एक सॉन्ग चलाता हूँ। गाइस, मेरा मोबाइल बार बार ओवर हीट हो रहा था गर्मी की वजह से, तो मैंने पंखा चला लिया। तो आप साउंड टेस्टिंग करते थोड़ा नॉइज़ आएगा। सॉरी गाइस, मैं कुछ नहीं कर सकता। बार बार कैमरा बंद हो जा रहा था। ठीक है, मैं साउंड टेस्टिंग शुरू करता हूँ। ये है गाइस क्लास डी एम्पलीफायर का पावर। क्वालिटी चेक कर सकते हो गाइस।
गाइस ये साउंड टेस्टिंग वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट पर बताना। तो ये तो मेरे पास सिर्फ 6.5 इंच का सबवूफर था, मैं 8 इंच ऑर्डर किया हूँ, कुछ दिन पर आ जाएगा तो फिर से मैं उस पर वीडियो बनाऊँगा। मेरे इसका क्वालिटी साउंड जो क्वालिटी था ना वो एक नंबर लगा इसका साउंड क्वालिटी। तो आप ख़रीदना चाहते हो तो ख़रीद लेना। और ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।